पहले हमारे दरवाजों पर लिखा होता था शुभ लाभ, क्योंकि अतिथि शुभ के साथ आता था, लाभ लेके जाता था, इसलिए शुभ लाभ लिखा होता था। फिर लिखा जाने लगा सुस्वागतम, अतिथि आता था, स्वागत पाता था और चले जाता था। फिर लिखा जाने लगा वेलकम, आओ खाओ और जाओ, सम्मान का कोई लेना देना नहीं। फिर लिखा जाने लगा कुत्ते से सावधान, मतलब आप अपने मन से आ ही नहीं सकते हमारे घर में। अब ये सब मिटाइए और अपने दरवाजे पर लिखिए कि मोबाइल बंद करके आइए और अतिथि सा सम्मान पाइए।